हेलो, मैं प्रीति इजी टू कुक से। आज मैं आपको माइक्रोवेव में हम जीरा राइस कैसे बना सकते हैं वो बताऊंगी। जीरा राइस हम एग करी के साथ, राजमा के साथ, छोले के साथ या कोफ्ते वगैरह किसी के साथ भी बनाकर खा सकते हैं और सभी के साथ ये बहुत टेस्टी लगते हैं। मेरी ये सभी रेसिपीज़ हम कैसे बना सकते हैं आप लास्ट वीडियोज़ में देख सकते हैं। आइए अब हम जीरा राइस बनाना स्टार्ट करते हैं। जीरा राइस बनाने के लिए मैंने ये एक बाउल बासमती राइस लिया है। इसको मैंने करीब 2 घंटे के लिए पहले भिगो कर रख दिया था और अच्छे से साफ़ करके ले लिया है। इसके अलावा तेजपात का पत्ता, दालचीनी, बड़ी इलायची, लौंग, ये सब खड़े मसाले लिए हैं। थोड़े से मैंने देसी घी लिया है राइस बनाने के लिए, आप कोई भी मीडियम यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा नमक और आधा चम्मच पिसा हुआ गरम मसाला। ये माइक्रोवेव सेफ बाउल है, इसमें हम राइस को बनाएंगे। सबसे पहले इसमें घी डाला, अब इसमें हम ये जीरा डालेंगे, खड़ा मसाला डाला, इसको थोड़ा चला देंगे और इसको अब हम माइक्रोवेव करेंगे। 1 मिनट के लिए हम इसको माइक्रोवेव करना है। एक मिनट बाद देखिए इस तरह से भुन गया है। अब हम इसमें राइस डालेंगे, जो भीगा हुआ चावल है। चावल को भिगोना ज़रूर चाहिए क्योंकि भीगने के बाद ही राइस अच्छा बनता है। नमक डाला और पिसा हुआ गरम मसाला डालेंगे, आधी चम्मच। अब इसको हम चला देंगे। अब इसमें हमें पानी डालना है। पानी के लिए माइक्रोवेव में अगर हमने 1 कटोरी भीगा हुआ चावल लिया है तो उसमें हमें 2 कटोरी पानी डालना है, यानी दुगना हमें पानी डालना है। मैंने पानी जो है मेज़र करके रखा हुआ था। हाँ, टाइमर ये है कि हमें थोड़ा सा देखना पड़ता है। मैं इसको देखिए चलाया और अब इसको हम कवर कर देंगे। कवर करके इसको माइक्रोवेव में रख दिया मैंने और करीब मैं 10 मिनट का टाइमर लगाऊंगी। 10 मिनट हो चुके हैं। अब हम निकाल के देखते हैं, करेंगे कि हुए हैं कि नहीं। ये देखिए राइस एकदम गल गए हैं। अगर कभी कभी ऐसा भी होता है कि अगर राइस आपको थोड़ा कच्चा लग रहा है तो आप इसको 1 या 2 मिनट का टाइमर और लगा सकते हैं। ये देखिए इस तरीके से राइस बनकर तैयार है। ये बनाने में बहुत ही आसान है। इसे आप एग करी है, राजमा, छोले सभी के साथ बनाकर खा सकते हैं। राजमा के साथ बनाया है। और आप मेरी राजमा बनाने की और डिश बनाने की जो रेसिपीज़ है आप मेरी लास्ट वीडियोज़ में देख सकते हैं। और अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद है इसे लाइक करें और नई नई डिश देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।